अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। मैं मोहम्मद शाहद। उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको शाद और आबाद रखे। तो दोस्तों, ये मक्खी चीनी बकरियां जो हमने लगाई थी सेल के लिए, वो हमारी सारी डेयरी एक भाई ने ले ली है। शराफत भाई हैं कैलिफोर्निया अमेरिका से। उन्होंने माल लिया है हमसे और ये जाएगा जड़ावाला में, फैसलाबाद के करीब उनका गांव है। एड्रेस पता सारा उन्होंने हमें दिया है, नंबर शंबर दिया है। उनके दोस्त का फार्म है इधर। तो ये माशाल्लाह 12 जानवर हम उनको दे रहे हैं। नंबर ऊपर चल रहा है मेरा अपना व्हाट्सएप का, अगर किसी हमारे भाई को चाहिए हो तो। टीके तारिक भाई कादे आ है सर ये है ने सफ़र के दौरान ना हुण जाना इन्होंने। हाँ जी हाँ जी। तो इन्होंने किसी किस्म का अल्लाह चाहे ना बुखार ना कोई दर्द, अगे जाएगी बकरी फ्रैश होएगी, थकावट नहीं महसूस करेगी। है जी जानवर चेक करो माशाल्लाह फुल एक्टिव आ, तंदुरुस्त ते चौकस जानवर आ, यानी कि ना थकावट वगैरह नहीं होएगी। हैं प्यार ना ये माशाल्लाह जी जानवर जो जाएंगे कोई 7-8 घंटे तक बिल्कुल थकावट भी महसूस नहीं करनगे। इंजेक्शन लगा देते हैं एहतियातन, ताकि जानवर जो है ना वो थकावट फ़ील नहीं करते, बिल्कुल मसला मसाइल नहीं होता। बिल्कुल उधर जाएंगे तो ये इंशाल्लाह फ़्रेश होंगे। थोड़ी रेस्ट करने के बाद इनको खाली पेट रखेंगे, उसके बाद फिर खाना शाना मिलेगा ना इनको, चारा शारा, तो फिर बेहतरीन एक्टिव हो जाएंगे। ये थकावट की वजह से होता है कि थकावट ना हो, इससे बेहतरीन जानवर फ्रेश पहुँचेंगे इंशाल्लाह। है जी माशाल्लाह शराफत भाई कैलिफोर्निया अमेरिका, 12 नाग 12 पट्ठा ने टोटल। फैसलाबाद जड़ावाला के करीब उन्होंने पिंड है, उत्थे जाएगा माशाल्लाह माल है। हुण वीडियो मार ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਲੈ ਕਿੰਨੇ ਜਾਨਵਰ 12 जन उंगल मारे यार, एक बारी गिनती कर किन्ने हो गए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तसल्ली कर ला मेरा भरा, तसल्ली कर ला। हाँ दूसरी आधी गिनती मार। हाँ जी। 3 अच्छा वही दे बंदा मैं 7 8 9 10 11 तो 12 12 जानवर 12 12 जानवर जी पूरे हो गए। ए जी गड्डी का नंबर, अपना नंबर बोलो वीर जी। 0300 0 40 47 40 47 441 441। नाम की अपना? स्टार सत्तार भाई है जी। पिकअप हैगी इन्हां दी। ਇਹ ਗੱਡੀ ਦਾ ਨੰਬਰ ਆ ਗਿਆ LXC 7422। ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਉੱਤੇ ਤਰਪਾਲ ਲਗਵਾਈ ਆ ताकि हवा शुआ जी हवा ना बिल्कुल मुतासर करे। ये जी माशाल्लाह तैयारी कर रहे हैं पूरी इसकी, फुल पैक अपनी तरफ से तसल्ली करवा के। बाकी नसीबों की बात होती है, बारिश का मौसम है हमारे इलाके में पंजाब में, तो एहतियात के साथ फुल प्रोटोकॉल जितना कर सकते हैं जानवरों को सेफ्टी के लिए वो करके। तो ये जी अल्लाह के हवाले कर दिया माल, माशाल्लाह जा रहा है। 12 जानवर भेजे हैं। शराफत भाई आपका बहुत शुक्रिया। वीडियो दोस्तों अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप के ग्रुपों में लाजमी शेयर करें।